Hello everyone. So this is fifth lecture. I am Aparna Mishra and in this lecture we will learn about planning, its nature and objectives. Okay, so let's talk about planning first. So it is a process by which managers establish goals and define the methods by which these goals are attained. Planning can be thought of as deciding on a future course of action. It is a process of thinking before doing. सो अगर हम इन जनरल बात करें तो प्लानिंग का मतलब क्या होता है डिसीजन मेकिंग so this is a kind of mental exercise where you decide that what should be done, how it is to be done, when it is to be done, what are the things that are required for this. So this is the initial function of management. ऑब्वियस सी बात है उनके पास उनके ऑब्जेक्टिव्स हैं तो उनके लिए उनको डिसीजन मेकिंग करनी पड़ेगी उनको प्लान्स बनाने ही पड़ेंगे उसके लिए ठीक है सो दिस वाज ऑल अबाउट प्लानिंग एंड नाउ लेट्स टॉक अबाउट द नेचर ऑफ प्लानिंग So the first point is planning focuses on achieving objectives. तो कंपनी के पास ऑब्जेक्टिव्स हैं और उनको अचीव करने के लिए ऑब्वियस सी बात है कंपनी को प्लान्स बनाने पड़ेंगे डिसीजन मेकिंग करनी पड़ेगी. The next one is planning is primary function of management. That means decision making is something that is required before anything. ठीक है कुछ भी आप करने जा रहे हो सबसे पहले आप डिसीजन मेकिंग करते हो. That's why it is known as the primary function of management. Alright, then the next one is planning is pervasive. Being pervasive means that it is required at each and every level. Alright, डिसीजन मेकिंग हर लेवल पर होनी है तो इसकी रिक्वायरमेंट हर लेवल पर होगी इसलिए प्लानिंग इज परवेसिव. एंड द नेक्स्ट वन इज प्लानिंग इज कॉन्टिन्यूस. दैट मीन्स कैसे नहीं है कि आपका इनिशियल स्टेजेस पे ऑब्जेक्टिव अचीव करने के लिए प्लान बन गए और बस वहीं पर ही रिक्वायर्ड ऐसा नहीं है. पूरी कंपनी जब तक वो कंपनी चलेगी तब तक डिसीजन मेकिंग प्लानिंग होती रहेगी. ठीक है इसीलिए बोलते हैं कि ये कॉन्टिन्यूस होता है नेचर में. ठीक है द नेक्स्ट वन इज प्लानिंग इज फ्यूचरिस्टिक. सो आप ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए डिसीजन मेकिंग करते हैं. ठीक है और कंपनी के किसी भी स्टेज पे आप डिसीजन मेकिंग करते हैं तो आप आगे आने वाले टाइम के लिए करते हैं. सो दैट्स वाई प्लानिंग इज फ्यूचरिस्टिक. ऑलराइट नेक्स्ट वन इज प्लानिंग इज अ मेंटल एक्सरसाइज. सो मेंटल एक्सरसाइज क्यों बोलिए क्योंकि आप डिसीजन मेकिंग करते हैं. ठीक है बिकॉज यू थिंक that how it is to be done, what are the things that are required when it is to be done, all right, how it is to be done. So that's why it is known as a mental exercise where you just think only. Okay, so now let's talk about the objectives of planning. So if we talk about the first point, that is improvement in standard of living of the people. सो अगर कंपनी की जो प्लानिंग जो डिसीजन मेकिंग है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है और कंपनी बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स में है बहुत ज़्यादा प्रॉफिट अर्न कर रही है सो उससे कंट्री की इकोनॉमी पे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है जिसकी वजह से देर इज़ एन इम्प्रूवमेंट इन द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ऑफ द पीपल. ऑलराइट एंड इफ़ यू टॉक अबाउट द नेक्स्ट पॉइंट दैट इज़ एक्सपेंशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़. सो एक सोशल ऑब्जेक्टिव होता है कंपनी का कि वो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी प्रोवाइड करे और कंपनीज के अंदर बहुत सारी वैकेंसीज होती हैं जिनके लिए वो रिक्रूटमेंट करती है देन सिलेक्शन करती है. ठीक है तो यहाँ पर क्या है कि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करके उनको सैलरी प्रोवाइड कर रही है उनको इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्गर बना रही है. देन द नेक्स्ट वन इज़ एन एफिशिएंट यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज. सो प्लानिंग करते हो जब आप पहले से सोच कर चलते हो ठीक है तो आपके रिसोर्सेज वेस्ट नहीं होते हैं. ठीक है फॉर एग्जांपल एक कंपनी है उसे कुछ फंड्स इन्वेस्ट करने हैं. ठीक है और ऐसी जगह इन्वेस्ट करना है जहाँ पे कम से कम टाइम के लिए वो इन्वेस्ट करें और उनको इनकम जो है वो ज़्यादा मिले. ठीक है तो वो अगर ऐसी टाइम पे ऐसी जगह पर अगर प्रॉपर प्लानिंग प्रॉपर डिसीजन मेकिंग करते हैं तो आपको पता है बिजनेस में बहुत ज़्यादा रिस्क होता है बहुत अनसर्टेनिटीज़ होती हैं तो उनसे डील करने के लिए जो प्लानिंग है वो एक बहुत अच्छा वेपन है. अगर आप प्रॉपरली डिसीजन मेकिंग करते हैं अच्छे प्लान्स बनाते हैं तो आपके लॉसेस होने के चांसेस कम हो जाते हैं. Alright, and if we talk about the next objective of planning, then that is attainment of self-reliance. So being self-reliant means अगर कंपनीज अच्छे डिसीजन मेकिंग प्रॉपर प्लान्स अच्छे प्लान्स बनाती हैं
ठीक है। और अगर कंपनी जो है वो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट्स में जाती है और अच्छा अर्न करती है अपने फ्यूचर में, तो आपको फॉरेन कंट्री से सपोर्ट की ज़रूरत नहीं होगी इन फॉर्म ऑफ फंड्स और एनीथिंग। ठीक है। अगर आप अपनी कंट्री के अंदर अच्छे बिजनेस ऑपरेट कर पा रहे हो, अच्छे बिजनेस रन करवा पा रहे हो, ठीक है, अपनी प्लानिंग की वजह से, अच्छे डिसीजन मेकिंग की वजह से, तो आपको किसी और कंट्री पे या उन उन पर डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। So I hope that you like this video. Thanks for watching. Have a good day. Don't forget to subscribe, like, share and comment.